नमस्कार दोस्तों, पीएलसी आरडीएचएम एजुकेशन चैनल के अंदर आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, काफ़ी लाखों विद्यार्थियों का जो इंतजार था वो आज रेलवे ने ख़त्म कर दिया है। रेलवे एएलपी टेक्निकल जो परीक्षा थी उसकी जो ऑफिशियल आंसर की है, मेन आंसर की, ऑब्जेक्शन आंसर की के बाद में जो मेन आंसर की जारी होने वाली थी वो जारी कर दी गई है दोस्तों। तो इसी के बारे में आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे। तो जिस भी दोस्त ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और जो दोस्त मेरे चैनल से पहली बार विजिट हो रहा है, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में जो बेल आइकन घंटे नोटिफिकेशन घंटे उसको दबा लीजिए, जिससे मैं जितने वीडियो लेके आऊँ उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे और आप हर प्रकार की न्यूज़ के लिए अपडेट बने रहे। तो दोस्तों, रेलवे एएलपी टेक्निकल परीक्षा आईटीआई वाले खुशियां मनाओ, नॉर्मलाइजेशन इन पार्ट बी, लाखों अभ्यर्थियों का इंतजार हुआ खत्म। तो आज से अपना स्कोर कार्ड चेक कर सकते हो। तो दोस्तों आइए वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो, रेलवे के द्वारा एक नोटिस जारी हुआ है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे, रेलवे रिक्रूटमेंट बोर्ड। तो दोस्तों रेलवे के द्वारा नोटिस जारी हुआ है, CN 1/2018 एएलपी टेक्निकल पोस्ट सेकंड स्टेज कंप्यूटर बेसिक टेस्ट CBT-2। तो दोस्तों जो CBT-2 की जो आंसर की थी, जो ऑब्जेक्शन आंसर की, उसके बाद वाली जो मैंने आंसर की थी, उसी के बारे में ये नोटिस जारी किया गया है रेलवे के द्वारा। विविंग प्रोविजनल स्कोर एंड क्वेश्चन पेपर विथ रिस्पॉन्सिव एंड फाइनल की। तो दोस्तों जो आपका फाइनल आंसर की थी वो डाल दी गई है। आज ये नोटिस जारी हुआ है रेलवे के द्वारा, तो आप इसको चेक कर सकते हो। रेलवे की ऑफिशियल साइट है, वहाँ पे जाके अपना जो ऑफिशियल आंसर की है वहाँ पे जाके अपना स्कोर चेक कर सकते हो। आपके नॉर्मलाइज बी पार्ट के अंदर नॉर्मलाइज हुआ है, दोनों पार्टों ए और बी दोनों पार्टों में नॉर्मलाइज हुआ है। तो आईटीआई वालों के बहुत बड़ी खुशखबरी की निकल कर सामने आए दोस्तों। बहुत बड़ी न्यूज़ है कि जो काफ़ी विद्यार्थी पहले से कन्फ्यूज में थे कि बी पार्ट क्लियर नहीं होगा और उसका नॉर्मलाइज भी नहीं होगा, तो रेलवे ने बी पार्ट को नॉर्मलाइज किया है दोस्तों। तो इसके अंदर बहुत बड़ी आईटीआई वालों के लिए बहुत बड़ी न्यूज़ है ये। जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हो, इसमें जो आपकी एग्ज़ाम हुई थी 21, 22, 23 और 8 फरवरी 2019 को जो आपकी एग्ज़ाम हुई थी CBT-2 वाली, उसी के बारे में उसकी ऑब्जेक्शन दर्ज हुआ था। और 18 फरवरी 2019 से 20 फरवरी 2019 तक ऑब्जेक्शन दर्ज हुआ था आंसर की के ऊपर। तो उसी के बारे में ये नोटिस जारी हुआ दोस्तों। तो दोस्तों इसमें मेन पॉइंट यही है कि जो नॉर्मलाइज होना था, काफ़ी अभ्यर्थी बोल रहे थे कि सर नॉर्मलाइज नहीं होगा, बी पार्ट का नॉर्मलाइज नहीं होगा, ओनली ए पार्ट का नॉर्मलाइज होगा। तो रेलवे ने यह जो भी कंफ्यूज था उसको क्लियर कर दिया गया। तो आप देख सकते हो दोस्तों, नॉर्मलाइज स्कोर फॉर बोथ पार्ट ए एंड बी इन इंफॉर्मेशन ऑफ कैंडिडेट्स। तो दोस्तों आप देख पा रहे हो कि दोनों पार्ट ए और बी दोनों पार्टों का नॉर्मलाइज किया गया है दोस्तों। तो इसकी जो लिंक है वो वेब अवेलेबल हो जाएगी 18:30 यानी कि 6:30 से आपकी जो लिंक है वो एक्टिवेट हो जाएगी और वहाँ से आप अपना स्कोर चेक कर सकते हो। 23/3/2019 को ये नोटिस जारी हुआ है दोस्तों। 23 आवर्स से 25/3/2019 तक आप अपना स्कोर चेक कर सकते हो। ये डेट दी गई है दोस्तों। द रिजल्ट कम्युनिकेशन शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट ऑफ एप्टीट्यूड टेस्ट फॉर द पोस्ट ऑफ असिस्टेंट लोको पायलट इन लाइकिंग टू बी पब्लिसाइड ऑन और बिफोर 6/4/2019। तो दोस्तों आपका जो रिजल्ट है वो 6 अप्रैल 2019 से पहले आ जाएगा और द कंप्यूटर बेसिक एप्टीट्यूड टेस्ट इन प्रोविजनल शेड्यूल ऑन 16/4/2019। तो दोस्तों आपका जो नेक्स्ट स्टेप के लिए जो साइकोलॉजी होगा टेस्ट, साइकोलॉजी टेस्ट जो कंप्यूटर ऑनलाइन साइकोलॉजी टेस्ट होगा, उसकी जो डेट दी गई है वो 16 अप्रैल 2019 से को दी गई है दोस्तों। उस डेट से आपका एप्टीट्यूड टेस्ट चालू हो जाएगा। तो दोस्तों काफ़ी बड़ी न्यूज़ निकल कर सामने आई है, रेलवे की तरफ से ये नोटिस जारी हुआ है। इसके अंदर जो सबसे बड़ा डाउट क्लियर हुआ है नॉर्मलाइज बी पार्ट नॉर्मलाइज का। तो दोस्तों बहुत बड़ी खुशी की न्यूज़ है ये आईटीआई वालों के लिए। तो दोस्तों अपना स्कोर है जो आप ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ से जाके 6:30 से आप वहाँ से अपना स्कोर चेक कर सकते हो। लेकिन दोस्तों इसमें एक प्रॉब्लम आ रही है, मैंने अभी ओपन किया था लिंक को तो वो लिंक एक्टिवेट नहीं हो पा रही है। उसका जो समय दिया गया अब 9:30 से दिया गया है। तो दोस्तों आप स्कोर चेक कर सकते हो। यही न्यूज़ आप तक पहुंचाने के लिए मैंने वीडियो बनाया है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और अधिक से अधिक दोस्तों के पास शेयर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय।